Welcome back to my channel. So basically in previous video we have studied about or we have started national income. Under that what we have studied introduction, definition and features of national income. So basically let's take a short recap and then we'll move ahead. Okay, so what is national income? National income is total income of a nation, simply known as national income. And under the it comes under in macroeconomics concept. Okay, and what is the establishment date for national income? So 1949, according to the NIC, 1949 marked the beginning of government effort for regular compliance of national income estimates. Okay, and here we have a three meaning. Modern economy is money economy, so hence national income is expressed in terms of money. So what is national income? Total income of a nation is called as national income. So what in real term national income estimate all the goods and services flows, or you can say flow during a year or produced during a year. Okay, we have a three definition over here. Number one from NIC, number two is AC given by ACP Gu, number three is Professor Fisher. Okay, so we have learned in this previous video features of national income. Okay, so first feature is macroeconomics concept. Yes students, this is a part of macroeconomics concept. Why? Because it study the whole rather than individual. Okay, number two is value of only final goods and services. It's considered only value of final goods and services produced during a year. It cannot count, or you can say consider intermediate goods, or you can say double counting. So next, third one is net aggregate value. So national income include net value of goods and services produced and does not include any kind of depreciation cost. Fourth one is net income from abroad is also considered under the national income. Financial, what is the financial year for calculating national income? So 1st April to 31st March. Third one is, sixth one is flow of goods, flow concept. Why it is flow concept? Because it studies goods, produce goods and services during a year. And last one is money value. So national income is always express a monetary term. Okay, if somewhere it will use for the barter system, so it will not going to consider this. They will consider as only monetary terms. Okay, so today we are going to discuss about circular flow of national income. So students, ये हम लोग जो है आप मैं आपको notebook के through कैलकुलेट करके बताती हूँ. पहले कॉन्सेप्ट समझते हैं एंड देन आई विल ड्रॉ द डायग्राम एंड आई विल एक्सप्लेन. सो स्टूडेंट्स, इन सर्कुलर फ्लो ऑफ नेशनल इनकम एग्जैक्टली देर आर थ्री टाइप ऑफ इकोनॉमी. नंबर वन इज यू कैन से सॉरी फोर सेक्टर इकोनॉमी. नंबर वन इज बिजनेस एंड हाउस होल्ड. नंबर टू इन्वॉल्व गवर्नमेंट एंड नंबर फोर इज foreign sector. So total we have four sector economy. So circular flow of income is the basic concept of macroeconomics. The circular flow of income refers to the process whereby economy money received and payment flow in a circular manner. Like agar main example do to ek businessman for the production purpose he required land, labor, entrepreneur and profit, right? And for the reward concept,
अच्छा, एंड आफ्टर द फिनिशिंग गुड्स, और जब वो पूरा काम कर लेगा तो उसके रिवॉर्ड में उसे क्या करना पड़ेगा, पेमेंट करना पड़ेगा, उसे फैक्टर ऑफ पेमेंट कहा जाता है। तो उसमें लैंड से उसे रेंट मिलेगा, लेबर को उसे वेजेस देना पड़ेगा, कैपिटल से इंटरेस्ट मिलेगा, एंड द लास्ट वन इज दैट प्रॉफिट वो किसे मिलेगा, एंटरप्रेन्योर को मिलेगा। ठीक है, सो लेट अस अंडरस्टैंड विद द हेल्प ऑफ डायग्राम। ओके, एंड इन नेक्स्ट लेक्चर वी विल स्टडी द डिफरेंट कॉन्सेप्ट ऑफ नेशनल इनकम, दैट इज GDP, NNP एंड NDP एंड GNP। ठीक है, सो लेट्स स्टार्ट। तो इसको डायग्राम के थ्रू समझते हैं स्टूडेंट। तो बेसिकली अभी हमारे पास टू सेक्टर इकोनॉमी है, देखो टोटल फोर सेक्टर इकोनॉमी होता है। टू सेक्टर इकोनॉमी में हमारे पास हाउस होल्ड और फर्म होता है। जब थ्री सेक्टर इकोनॉमी होती है तो उसमें जो है गवर्नमेंट इन्वॉल्व होती है, और जब फोर सेक्टर इकोनॉमी होती है स्टूडेंट्स तो वहां पर फॉरेन ट्रेड भी इन्वॉल्व होता है, यानी फॉरेन जो भी हम लोग ट्रेड करते हैं वो भी चीजें इन्वॉल्व होती हैं। ठीक है, सो लेट अस अंडरस्टैंड विद द हेल्प ऑफ डायग्राम। अगर कोई एक हमारे पास यहाँ पे टू सेक्टर इकोनॉमी है, जब आप अभी आप ट्वेल्थ में, तो आप टू सेक्टर इकोनॉमी पढ़ रहे हो, जब आप ग्रेजुएशन में जाओगे तो आप लोग थ्री सेक्टर और फोर सेक्टर इकोनॉमी पढ़ोगे। ठीक है, तो बेसिकली हमारे पास टू सेक्टर इकोनॉमी है, हाउस होल्ड है और फर्म है। देखो स्टूडेंट, एक जो फर्म होता है, पहले तो हम समझते हैं कि सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम क्या होता है। जो पैसा होता है ना वो इकोनॉमी में घूमता रहता है, मैंने किसी और को दिया, उसने किसी और का को दिया, उसने यूज किया, फिर किसी और को दिया, तो ये क्या होती रहती है, वन बाय वन क्या होती रहती है, ऐसे घूमती रहती है पर्सन टू पर्सन। यानी जो गुड्स का फ्लो है वो भी पर्सन टू पर्सन क्या होता है, होता रहता है। यानी कि हाउस होल्ड फर्म को देगा, फर्म हाउस होल्ड को देगा, या पर्सन टू पर्सन की चीजें क्या होती है, ट्रांसफर होती रहती है फ्रॉम वन पर्सन टू अनदर पर्सन। तो इसी को ही सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम कहा जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास हाउस होल्ड है, फर्म है। ठीक है, तो फर्म क्या करेगा, जब फर्म को गुड्स को प्रोड्यूस करना होगा तो वो किससे लेगा, वो हाउस होल्ड से लेगा। क्या लेगा, फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन। अब फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन में क्या क्या चीजें आती है, लैंड, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर, ये इसने हाउस होल्ड ने दिया फर्म को। ठीक है, फर्म को दिया। अब फर्म क्या करेगा, इसके रिटर्न में हाउस होल्ड को पेमेंट करेगा। पेमेंट क्या हुआ यहाँ पे, फैक्टर ऑफ पेमेंट। अब फैक्टर ऑफ पेमेंट, फैक्टर ऑफ इनकम कह सकते हो, तो आपको रेंट के बदले, सॉरी लैंड के बदले रेंट देना पड़ेगा, लेबर के बदले वेजेस देना पड़ेगा, कैपिटल के बदले इंटरेस्ट देना पड़ेगा, और एंटरप्रेन्योर के एक्सचेंज में प्रॉफिट आएगा। क्लियर। अब जब इस गुड्स को, जो गुड्स बना के दिया हुआ है हाउस होल्ड, या गुड्स बना के हाउस होल्ड को देगा, तो हाउस होल्ड क्या करेगा, इसे कंजम्पशन के फॉर्म में क्या करेगा, फिर से ट्रांसफर करेगा इन फॉर्म के पास, है ना। फिर ये गुड्स का फ्लो इसी तरीके से इकोनॉमी में होता रहता है, लाइक हाउस होल्ड फॉर्म को फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन देगा, है ना। देन फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, फर्म क्या है, गुड्स को बनाएगा और वो क्या करेगा, वो हाउस होल्ड को देगा, इन फैक्टर इनकम देगा। ओके, देन अगेन हाउस होल्ड क्या करेगा, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर देगा फर्म को, जो भी गुड्स उसने कंज्यूम किया है। मतलब सपोज उसने कोई गुड्स बनाया, टूथपेस्ट बनाया ना, टूथपेस्ट बनाया, तो अगर टूथपेस्ट अगर वो यूज करेगा फर्म का, तो उसे क्या करना पड़ेगा, पेमेंट करना पड़ेगा। तो कंज्यूमर जो है, जब कंजम्पशन एक्सपेंडिचर देता है गुड्स एंड सर्विसेज का फर्म को, तो उसी तरीके से ये जो फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज है वो मार्केट में घूमता रहता है। अगर मैं एकदम शॉर्ट एंड सिंपल वर्ड में बताऊं तो टू सेक्टर इकोनॉमी में इसको किस तरीके से याद रखोगे, टू सेक्टर इकोनॉमी में हाउस होल्ड होता है और दूसरा होता है फर्म। ठीक है, तो ये दो सेक्टर इकोनॉमी है यहाँ पे। जब फर्म को गुड्स एंड सर्विसेज को प्रोड्यूस करना है तो वो हाउस होल्ड से क्या लेगा, वो लेगा फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, है ना। और जब गुड्स बना देगा तो गुड्स बनाने के बाद ये जो इन्होंने मंगाया, इसके रिटर्न में इसको पेमेंट देना पड़ेगा हाउस होल्ड को, वो क्या होगा, फैक्टर पेमेंट होगा, फैक्टर पेमेंट, या फैक्टर रिवॉर्ड भी कह सकते हैं उसको। ओके, तो और जब यहाँ पे देगा तो फिर हाउस होल्ड को
फिर से फर्म को क्या देना पड़ेगा, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर देना पड़ेगा, कंजम्पशन एक्सपेंडिचर देना पड़ेगा। ये कंज्यूमर जो है वो जब गुड्स को कंज्यूम करेगा तो उसे उसका एक्सपेंडिचर इसे देना पड़ेगा, है ना, फर्म को देना पड़ेगा। और फर्म क्या करेगी, उस गुड्स एंड सर्विसेज का फ्लो करेगी इकोनॉमी में, फ्लो ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। तो आई होप आपको समझ में आया होगा, मिलते हैं अगले वीडियो में और बने रहिए मेरे चैनल पे। तो बेसिकली